Welcome back, students. We were dealing with the chapter Is Matter Around Us Pure? और इस chapter के अंदर first of all हम क्या कुछ cover up कर चुके हैं. Let me give you a quick revision of that. First of all, we have dealt with the definition of the pure substances. Then we have done what are mixtures. Then we have done the types of mixtures. We actually dealt with the difference between colloid solutions and suspensions. In the last class, basically we dealt with that why do suspensions need to be shaken well before use. Why do the suspensions need to be shaken well before use? Then पिछली क्लास में हमने क्या किया था, दैट व्हाट आर सॉल्यूशंस. बेसिकली सॉल्यूशंस की डेफिनेशन की थी. देन वी हैड डन विद व्हाट आर बाइनरी सॉल्यूशंस, बाइनरी सॉल्यूशंस की डेफिनेशन. देन वी हैड केम अप विद द डेफिनेशन ऑफ द सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट. देन वी जस्ट हैड एन इंट्रोडक्शन टू the types of solution, different types of solution. आज का हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है, on different basis basically. आज का हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है, आज का हमारा टॉपिक है types of solution based on different states of solute and solvents. उसके बाद we are going to deal with in detail about the properties of the solution and then the relation of. सबसे पहले हम करने वाले हैं आज the types of solution on different states of solute and solvent. Then we are going to deal with the properties of solutions in detail. Then a detailed introduction about the saturated, unsaturated and super saturated solutions once again in relation to the volume, temperature and pressure. Okay, so this is what we are going to deal in today's topic, in today's class. So सबसे पहले आप सब students को पता है that what is a solution. A solution is a homogeneous mixture of two substances जिसमें वो दोनों substances के properties हैं वो exhibit होती हैं. So let us start. Let us start. Yes. Okay. There are nine types of solutions.
based on difference of states of solute and solvent. नौ type के solutions हो जाते हैं जब हम different different states of solute solvent लेते हैं. वो कैसे, वो आप अभी देखोगे. There are nine types of solution based on states of solvent and solution. Solute and solvent. Let me write here again. Solute and solvent. Yes. There are nine types of यहां पे मैं लिख रही हूं सॉल्वेंट. यहां पे मैं लिख रही हूं सॉल्यूट. यहां पे मैं लिख रही हूं सॉल्वेंट. एंड यहां पे मैं लिख रही हूं एग्जाम्पल्स. सो लेट अस राइट अबाउट दिस. नाइन टाइप की कैसे हो सकती है. आई एम गोइंग टू टेक इट इन अ डिफरेंट वे. दैट इज सॉलिड, लिक्विड, गैस एंड ऑल द सॉल्वेंट्स विल बी सॉलिड. Then again to the topic with this classification. This is the solute, this is the solvent and this is example. This is the solute, this is the solvent and this is example. Here I am going to take solute again as solid, liquid and gas. And now the solvent would be liquid in all the cases. In the next category, I'm again going to take solid, liquid and gas as the solute respectively. Solid, liquid and gas. These are the solutes and now I am going to take the solvent only the gas. That was all about. Hame nine types ke solution mil jayenge ab. Kaise? Solute solid, solvent solid. Solid solute, solid solvent. Liquid solute, liquid, oh sorry, solid solvent. Gaseous solute and solid solvent. These are the three cases, first three cases in which the solvent is always the solid but the solute's states vary from gaseous to solid. Theek hai, next time main le rahi hu liquid ko हमेशा सॉल्वेंट एंड सॉल्यूट की जो है स्टेट्स वैरी करेंगी. सॉलिड इन लिक्विड, ठीक है, लिक्विड इन लिक्विड, गैस इन लिक्विड. दैट इज ऑल्सो डिफरेंट सॉल्यूशन. ये हो गई हमारी नेक्स्ट थ्री टाइप्स, जो हो गई हमारी छह टाइप्स यहाँ पे कंप्लीट हो गई. नाउ अगेन मैंने क्या लिया है, सॉलिड लिक्विड लिक्विड एंड गैस को सॉल्यूट लिया रिस्पेक्टिवली एंड गैस को सॉल्वेंट लिया है हमेशा. सो सॉलिड in gas, so liquid in gas and gas in gas. Let us have the example now. Examples dekh lete hain iske. What will be the examples? Okay, solid in solid. The solute is solid and the solvent is also solid. The solute is solid and solvent is also solid. The example is alloys. Alloys are the homogeneous mixtures of two or more metals and non-metals. Okay? Two metals or one metal and one non-metal.
होमोजीनियस मिक्सचर है मतलब सॉल्यूशन है. सॉल्यूशन ज़रूरी नहीं है कि लिक्विड ही हो, इट कैन बी गैसेस लिक्विड एज वेल एज सॉलिड. बट यहाँ पे एक पॉइंट लिखने वाला है, द लिक्विड सॉल्यूशन, ये तीनों, लेट मी टेक इट, लेट मी मार्क इट, बेसिकली मैं मार्क कर देती हूँ. ये वाला जो है, ऑल दीज थ्री जो सॉल्यूशंस बनेंगे वो क्या बनेंगे, लिक्विड. इन इन सॉल्यूशंस की स्टेट लिक्विड होगी एंड या दीज सॉल्यूशंस आर नोन एज एक्वियस सॉल्यूशंस. एक्वियस सॉल्यूशंस कौन सी सॉल्यूशंस होती हैं, द लिक्विड सॉल्यूशंस आर आल्सो नोन एज द एक्वियस सॉल्यूशंस. These are the aqueous solutions. Okay. तो इसके example है alloys, example bronze, brass, steel. In any way you can use anything else also. The next case is solute is a liquid. मतलब lesser जो amount है वो है liquid का and जो ज़्यादा amount है that is of solid. सॉलिड के अंदर लिक्विड मिक्स्ड है, वो क्या चीज हो सकती है? यू कैन टॉक अबाउट वाटर इन द सॉल्ट या वी कैन टॉक अबाउट द ह्यूमिड सॉल्ट या वी कैन टॉक अबाउट द डेंटल फिलिंग अमेलगम डेंटल फिलिंग amalgam dental filling ho gayi. We can also write water in salt. Water in salt, jab salt kya karta hai, water absorb kar leta hai, wo bhi kya ban jati hai, ek type ki homogeneous solution ban jati hai, because every salt molecule is having equal amount of water adsorbed. But wo kya hota hai, sirf surface ke upar ye solution banta hai, niche wale particles ke upar solution bahut kam jata hai, if that is packed. पैक्ड है तो, अगर ओपन में पड़ा है सॉल्ट, फिर हर पार्टिकल के ऊपर इक्वल मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर जो है वो डिपॉजिट होने वाले हैं. ओके, द नेक्स्ट थिंग इज ऑफ सॉल्यूट इज गैस एंड सॉल्वेंट इज सॉलिड. इसकी एग्जांपल क्या है? ओके, इन 11th क्लास बेसिकली यू आर गोइंग टू रीड मेनी हाइड्रोजन रिएक्शंस. तो इसकी एक एग्जाम्पल है हाइड्रोजन ऑन द निकल सरफेस. ये एक टाइप का सॉल्यूशन होता है, एक टाइप का रिएक्शन होता है जिसमें हाइड्रोजन होता है दैट इज डिपॉजिटेड ऑन द निकल दैट इज बेसिकली रिएक्टेड विद मेनी मेटल्स एंड बेसिकली द निकल. दैट इज द एग्जाम्पल ऑफ गैस इज द सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट इज द सॉलिड. नेक्स्ट थिंग वी कैन टॉक अबाउट इज सॉल्यूट is solid and solvent is liquid, sugar solution, salt solution. Salt solution. Liquid in liquid, milk in water and alcohol in water. Then gas in liquid. Aerated drinks, we can also say the soda water. इसमें क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस इज प्रेशराइज एंड फिल्ड इन टू द एरिएटेड गैसेज, जिसकी वजह से वो फिजी एक शो करता है, फिजी अपियरेंस, फिजी काइंड ऑफ प्रोसीजर शो करता है, जिसकी वजह से एरिएटेड ड्रिंक्स का वो टेस्ट है वो रिजर्व रहता है. सो दिस इज एग्जाम्पल ऑफ gas in liquid. In this the solute is carbon dioxide and water is the solvent along with flavors and taste. Sugar to hota hi hota hai, flavors bhi hote hain usme, theek hai. The next thing is solute is solid and solvent is gas.
आयोडीन इज अ काइंड ऑफ सबलाइम. जब आयोडीन क्या करता है, सब्लीमेट कर जाता है एयर के अंदर, तो वो भी एक टाइप का सॉल्यूशन बन जाता है. ठीक है, सपोज करो कि यहाँ पे आयोडीन पड़ा है, इट इज़ गोइंग टू सब्लीमेट ड्यू टू रूम टेम्परेचर. रूम टेम्परेचर अगर हाई होगा मोर देन 25, तो वो आयोडीन क्या कर जाएगा, सब्लीमेट कर जाएगा. एंड अराउंड दिस प्लेस इट इज़ गोइंग टू फॉर्म अ होमोजीनस सॉल्यूशन. इफ वी कवर दिस प्लेस वी कैन फॉर्म अ होमोजीनस सॉल्यूशन ऑफ आयोडीन इन एयर. थस आयोडीन इज अ सॉलिड एंड एयर इज द सॉल्वेंट. आयोडीन इन एयर दैट वो नेचुरली फॉर्म हो जाता है ऑलरेडी. सो द नेक्स्ट थिंग इज लिक्विड इन गैस, ह्यूमिड एयर. ह्यूमिडिटी जो है बेसिकली हमारी गर्मियों के टाइम में या रेनी सीजन के टाइम में ह्यूमिड एयर, जो एयर में ह्यूमिडिटी है, वाटर है, वो कम होता है एंड एयर ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से ह्यूमिडिटी हमें फील होती है. इट इज़ नॉट लिक्विड, इट इज़ गैसियस ओनली. ओके, द नेक्स्ट थिंग इज गैस एंड गैस एंड वी कैन टॉक अबाउट एयर इन दिस केस. एयर इज द एग्जाम्पल ऑफ वेयर द सॉल्यूट इज ऑल्सो गैस एंड द सॉल्वेंट इज ऑल्सो गैस. नाउ स्टूडेंट्स, द वन थिंग दैट यू हैव बीन नोटिसिंग कि जिस टाइप का सॉल्वेंट होता है बेसिकली उस स्टेट का ही सॉल्यूशन होता है. द सॉल्यूशन कैन बी सॉलिड, लिक्विड और गैसेस. हैंस प्रूव द ऑन द बेसिस ऑफ स्टेट द सॉल्यूशन आर ऑफ थ्री टाइप, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस. ओके, जिस टाइप का सॉल्वेंट होगा सॉल्यूशन का स्टेट भी उसी पे डिपेंड करेगा. नाउ लेट अस टॉक अबाउट द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज द प्रॉपर्टीज ऑफ सॉल्यूशन. As we now can see that there are a lot of properties of the solution and solutions are of many different types on different basis. ठीक है, तो basic properties of solution क्या होंगी. These are that first of all property is that solution is a homogeneous mixture. The particle size is less than 10 nanometer. The particles cannot be mechanically separated. The particles cannot be mechanically separated. अब आप ये वाली properties जो है वो लगा के देखो कि जो पिछले पहले हमने सारे काइंड्स ऑफ सॉल्यूशंस किए थे उस पर ये प्रॉपर्टीज हैं या नहीं है. ऑफ कोर्स दे आर एप्लीकेबल टू दोज एग्जांपल्स. द नेक्स्ट थिंग इज दैट द प्रॉपर्टी द पार्टिकल्स ऑफ सॉल्यूशन पास थ्रू द फिल्टर पेपर. Particles of the solution pass through the filter paper. Solution is a mixture of the properties of its constituent particles.
the last point is, do not show Tyndall effect. The particles of the solution do not show the Tyndall effect. अब देखो homogeneous mixture. Homogeneous mixture is the first part. We can take an example of solid, liquid and gaseous. Let us talk about the bronze, the air particles, and we can talk about is aerated drinks. हम तीन examples लेते हैं and सभी properties को इन तीनों पे लगा के देखते हैं कि ये सारी properties इन पे लग रही हैं, mention applicable हो रही हैं या नहीं. Homogeneous mixture, yes. Bronze is a homogeneous mixture, air is a homogeneous mixture, aerated drinks are also homogeneous mixture. ऐसा तो नहीं होता है ना कि एक पार्ट ऊपर ऊपर है जो वहाँ पे gaseous and sugar and flavor ज़्यादा है, नीचे flavor ज़्यादा नहीं है. No, that is a homogeneous mixture. The particles cannot be seen, the particles are less than 10 nanometer. 10 nanometer means cannot be seen with naked eyes. The particles cannot be seen with the naked eye. The particle cannot be mechanically separated. आप aerated drink के particles को देख सकते हो? नहीं देख सकते. Air के particles को देख सकते हो? नहीं देख सकते. आपके पास एक bronze का alloy है. Can you see the particles? Can you see the copper and the tin particles separately? No, you cannot see it. Can you separate the particles? No. अगर मैं आपको एक aerated drink दे दूँ या फिर मैं कहूँ कि हवा में से नाइट्रोजन को अलग कर दो, ऑक्सीजन को अलग कर दो, कैन यू डू दिस? नो, यू कैन नॉट डू दिस. बट यू कैन डू दिस विद द हेल्प ऑफ डिस्टिलेशन. डिस्टिलेशन की हेल्प से ये हो जाएगा, मैकेनिकली नहीं हो पाएगा. जो एरिएटेड ड्रिंक्स का सेपरेशन है वो भी मैकेनिकली नहीं हो पाएगा. ओके, द पार्टिकल्स पास थ्रू द फिल्टर पेपर. आप एरिएटेड ड्रिंक्स को फिल्टर कर लो, उसमें से क्या है, सारे पार्टिकल्स जो है पास आउट हो जाएंगे. Bronze is a different kind of, अगर bronze को आप liquid state में convert करोगे और फिर उसको filter paper से pass करोगे तो bronze के particles भी filter paper से pass out हो जाएंगे. Solution is a mixture of the properties of its constituent particles. Of course, aerated drinks हैं, उसमें जो है fizz भी होती है. That fizz is because of the air present in the solution. एयर के अंदर भी नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, जिसकी वजह से प्लांट्स है फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं, हम ब्रीद कर पाते हैं. सो एवरीथिंग इज प्रेजेंट इन इक्वल अमाउंट. ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज के अंदर भी कॉपर की भी प्रॉपर्टी है, दैट इज व्हाई इट इज डिफरेंट फ्रॉम कॉपर. एंड टिन की भी प्रॉपर्टीज हैं, दैट इज व्हाई इट इज डिफरेंट फ्रॉम टिन. एंड इट मेक्स अप अ न्यू थिंग, न्यू सब्सटेंस बेसिकली, दैट इज नोन एज द एलॉय. ओके, दे डू नॉट शो द टिंडल इफेक्ट. Tyndall effect के बारे में हम आगे करने वाले हैं. Basically it is based on the scattering of the light. Solution के particles Tyndall effect नहीं show करते. ये जो भी properties हैं solution की, that is due to the particle size of the solution. Particle size of the solution. Now what is nanometer? पार्टिकल्स इतने ज़्यादा छोटे होते हैं, आप उसको मीटर में, किलोमीटर में, सेंटीमीटर में, मिलीमीटर में मेजर नहीं कर सकते. ठीक है, इसलिए हम बहुत ही ज़्यादा जो माइक्रो टर्म यूज़ करते हैं फॉर द मेंशनिंग ऑफ द पार्टिकल साइज. बेसिकली 10 नैनोमीटर क्या होता है, 10 नैनोमीटर इज 10^-10 मीटर. 10^-10 meter. This is 10 nanometer. Basically, 1 nanometer is 10^-10 meter. 1 micrometer is equals to 10^-6 meter. एंड अगर हमें बात करनी है ओ
ओके वेल दैट्स ऑल अबाउट द पार्टिकल साइज. पार्टिकल साइज बेसिकली यहाँ पे सेलुलर ऑर्गेनेल्स हैं. अगर इससे भी डाउन जाऊंगी मैं तो देन दैट विल बी द मोर माइक्रो टर्म यूज फॉर द स्मॉलर इवन स्मॉलर पार्टिकल्स दैट इज इक्वल टू द एटम साइज. दैट वॉज ऑल अबाउट द पार्टिकल साइज. ये जो भी प्रॉपर्टीज की सॉल्यूशन की प्रॉपर्टीज हैं दैट इज ड्यू टू इट्स पार्टिकल साइज. पार्टिकल साइज होने की वजह से ही वो होमोजीनियस सॉल्यूशन है, क्योंकि पार्टिकल्स इतने छोटे हो जाते हैं वो कहीं भी मूव कर जाते हैं, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं. उसकी वजह से हम नेकेड पार्टिकल्स को देख नहीं सकते, मैकेनिकली सेपरेट नहीं कर सकते, फिल्टर पेपर में से भी पास आउट हो जाता है. सारी जो प्रॉपर्टीज है सॉल्यूशन की दैट इज ड्यू टू द पार्टिकल साइज ओनली. नाउ लेट मी टेल यू अबाउट द रिलेशनशिप बिटवीन saturation and temperature. Saturation is basically inversely proportional to temperature. Saturation is basically inversely proportional to temperature. Suppose करो कि मेरे पास क्या है, cold water. This is 100 milliliter of cold water, that is 10 degree Celsius. इसकी जो saturation point आ जाएगी वो आ जाएगी 15 gram of sugar. Next मेरे पास है beaker में 100 milliliter of 29 degree Celsius water. इसका जो सैचुरेशन पॉइंट है दैट इज ऑफ 20 ग्राम ऑफ शुगर. इसका जो सैचुरेशन पॉइंट है 20 ग्राम ऑफ शुगर में है, मतलब सैचुरेशन पॉइंट बढ़ गया ना, सैचुरेशन बढ़ गया. अभी मेरे पास जो पानी है दैट इज ऑफ नियर अबाउट 70 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर. यहाँ पे अगर हम बात करें सैचुरेशन क्या आएगी, ऑलमोस्ट डबल हो जाएगी, 50 ग्राम ऑफ शुगर. जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतनी लेट क्या आएगी, सैचुरेशन आएगी. सपोज करो नॉर्मल रूम टेम्परेचर के पानी में आप चीनी घोल रहे हो, वो नहीं घुल रही है, तो पानी को हीट कर लो, हीटेड वाटर में वो चीनी आराम से घुल जाएगी. इसीलिए जब भी आप ठंडे पानी में कुछ भी मिक्स करने की कोशिश करते हो वो मिक्स नहीं होता है, बिकॉज ठंडे पानी में जो पार्टिकल्स होते हैं दे आर क्लोज एंड उनमें काइनेटिक एनर्जी नहीं होती है, तो इतनी ईजिली मूव नहीं करते हैं. रूम टेम्परेचर पे थोड़े ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होती है एंड हीटेड वाटर में सबसे ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होती है, जिसकी वजह से पार्टिकल्स इधर उधर आराम से मूव कर सकते हैं एंड जो सैचुरेशन है वो लेट आती है. ओके नाउ सेम इज अ थिंग ऑफ प्रेशर. प्रेशर इंक्रीज कर दें, सपोज करो वी आर इंक्रीजिंग द प्रेशर, तब भी सैचुरेशन क्या है, लेट आती है. मुझे क्या करना है, ये गैसेस पे लागू होता है बेसिकली, जो प्रेशर वाली चीज है दैट इज एप्लीकेबल इन द केस ऑफ गैसेस. सपोज करो दिस इज आई एम हैविंग दिस इज वाटर, 10 ग्राम ऑफ वाटर, इसके अंदर 1 ग्राम ऑफ शुगर है. अगर इस पे प्रेशर लगाए जाओगे जो पार्टिकल्स हैं वो चले जाएंगे. जितना ज्यादा प्रेशर होगा उतने ज्यादा पार्टिकल्स जाएंगे. So that's why saturation is inversely proportional to pressure also. And the next thing is, of course, suppose करो आपके पास एक solution है, उसमें क्या है, saturation reach कर गई. 100 milliliter of water at 70 degree Celsius, 50 gram of sugar पे उसकी saturation हो गई है, तो अब आप ऐसा करो 10 gram of water और डाल दो, 10 ग्राम ऑफ हीटेड वाटर ही डालना है, तो फिर क्या होगी, उसकी सैचुरेशन फिर से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी. तो सैचुरेशन इज ऑल्सो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू द वॉल्यूम. सो सैचुरेशन डिपेंड्स अपॉन थ्री फैक्टर्स, दैट इज टेम्परेचर, प्रेशर एंड वॉल्यूम. वॉल्यूम बढ़ा दोगे सैचुरेशन नहीं आएगी, प्रेशर बढ़ा दोगे सैचुरेशन नहीं आएगी, टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो भी सैचुरेशन नहीं आएगी. दैट इज ऑल अबाउट द मॉलिक्यूल्स काइनेटिक एनर्जी. इसी वजह से द थिंग दैट इज सैचुरेटेड सॉल्यूशंस
उसकी हम बात करते हैं टेम्परेचर एंड प्रेशर के ऊपर. नॉर्मली वी टेक 25 डिग्री सेल्सियस एज टेम्परेचर एंड 1 एटमोस्फेयरिक प्रेशर नॉर्मल. अगर बाकी हो सकता है सैचुरेशन ऑफ प्लेस टू प्लेस वेरी कर सकते हैं. सो दैट वॉज ऑल अबाउट टूडेज टॉपिक. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. आई होप यू लाइक दिट. एंड नेक्स्ट वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशंस. सो नेक्स्ट टॉपिक विल बी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन. टिल देन गुड लक एंड हैव अ नाइस डे. थैंक यू.